जालू लकड़ का है भाई, 110 नंबर है ये जालू लकड़ का है। बढ़िया मोनस्टर लागा भाई, चौथा बड़ा। हेलो दोस्तों, आई होप आप सभी ठीक ठाक होंगे। आज ना हम अपनी मोटरसाइकिल के एक्स्ट्रा टायर डलवाएंगे बाइक के अंदर। यहाँ पे जो टायर है ना ये घिस चुका पूरा, दिखाते हैं। यहाँ सामने वाले फ्रंट का टायर है ना, इस टायर को यहाँ पे निकलवा के यहाँ पे बड़ा टायर डलवाएंगे अपनी बाइक के अंदर। यहाँ से इसका जो मेन है ना, यहाँ से एक तो यहाँ कुश्ती यहाँ पे अड़ेगी ये चीज़ कमर गाड़ी, इसको निकलवा देंगे और फिर यहाँ पे मोस्ट बड़ा टायर डलवाएंगे बाइक के अंदर। देख लो दोस्तों, कुछ ही समय में आपको नया टायर देखने को मिलेगा। बने रहे हमारी वीडियो के साथ और आनंद ले भाई। और कुछ करवाना हो तो बता दियो भाई, ये बस ऐसा लगे हैं करवाने, धीरे धीरे सारा काम करवा देंगे इसमें। अपनी यहाँ एक छोटी बाइक का भाई हल्का है दोस्तों। जैसे कि आपको पता, हम जा रहे हैं टायर बदलवाने अपने शहर गोहाना में। हम टायर बदलवाने जा रहे हैं। देखो अच्छे से रोड के मुझे लो रेस दे रहे रमणी जी। दोस्तों अब पेट्रोल पंप पे थोड़ा तेल करवा जाए मैं गाड़ी में, वहाँ तेल जाना है, इसमें तेल तो गलवाना पड़ेगा। अपनी स्प्लेंडर ऊपर चलेगा चला लो। 10 रुपया का लिया भाई। हाँ 10 रुपया गाल तो आगे कर ले वो टंकी फल करवाओ है, देख लो। ले भाई बहुत हो जाती है, ले इतने में टंकी फुल हो गई अपनी। चलो चलते हैं। तो दोस्तों कलवा लिया तेल 10 रुपया का। ईबे को पहुंचने के बाद वीडियो बनाओगे भाई, एक बस काट ले सफर 10 किलोमीटर का, फिर दिखाओगे भाई। तो फाइनली आ गए हैं भाई आप अपने गाँव शहर गोहाना में। अच्छी सी दुकान देखेंगे भाई, जो बढ़िया टायर देती होगी। आपने तो भाई एक भाई ना बताई थी कलवा रहा क्या बरत रहा क्या, उसने हमने सोचा रैलको कंपनी का टायर कलवा लें। बाकी रैलको का कलवा के देख ले भाई, जब आपने किसी ने नॉलेज हो तो बताइए, हमने तो कोई नॉलेज है नहीं भाई। अगर रैलको का टायर बढ़िया रहोगा कि ना रहोगा देख लेंगे, एक तो कलवा का भाई और डलवा देंगे। जना पसंद आया तो आगे बस दुकान ढूंढना है भाई, कोशिश मिल जाओ दुकान बढ़िया ही कंपनी के टायर मिलते हो जड़ा है। करवा अगर अपनी रानी ने उक्ति करवाते कहती है कुछ तो ध्यान भाई ज़्यादा नू देना पड़ रहा है, या मैं सोच रहे से अपने तो रखा करती नहीं है बाइक की, तो पॉलिसिया वालिसिया आ गया दिक्कत हो जाएगी। ज़्यादा आप 17 को बचा लेते हैं। चलो अब आप सीधा दुकान पे मिलते हैं। देख भाई रास्ते में पुलिस की डीप आ गई तो हमने रास्ता चेंज कर दिया, देख लो। गलिया में जाना पड़ रहा भाई, गलिया में पुलिस भाई यार क्या कर रहा है, जाना पड़ेगा गलिया में जा भाई। देखो भाई गलिया में जान लग गए हैं। क्या बताऊँ मैं, पुलिस ये भी कितने खड़े पा जा हैं। अरे गोहाना जैसा बदमाशा शहर हो रहा है भाई, इसमें रोज ही रोज कांड हुआ है, कुछ ज़्यादा ही सकता ही रखा भाई आड़ा। तो दोस्तों पहुँच गए हम दुकान पर। जाम लग रहा है, वो चौखा करती जाम लग रहा है। दुकान पर पहुँच गया और टायर बदलवा लिया, ठीक है। अब दिखाते हैं आपको अपनी रानी में टायर गलवाने के बाद। टायर गलवाने से पहले लुक एक बार और चेक कर लो, जल्दी गलवाते हैं। लग रहे हैं भाई मोटा सी है भाई, मोटा कितना मोटा 110 नंबर दिवाड़ा था ना, कुछ प्रिंट आ जाएगा भाई। देखो भाई टाइम 2500 का ना। रैलको कर, कौन सी कंपनी का भाई? रैलको कंपनी तो ठीक है। 110 नंबर भाई, वो
गल जाएगा नहीं हो कोई चैन नहीं को ग्राइंडर तक काट दियो चैन को आज करो 100 नंबर में रहे 100 नंबर में कट्टा का 100 नंबर कौन सा है 100 नंबर ये है कुछ ज़्यादा फर्क है तो महसूस हो नहीं रहा है ना मैंने देखिए वो कर गया ना यार फर्क क्या नहीं यार देखिए मुझे क्वालिटी नहीं आ रही लगी हुई फर्क तो है भाई 110 नंबर में उतार दिया भाई चैन सेट और की था घर पे है भाई वो ना मेरी इतना महंगा चैन सेट उतार दिया भाई नु का चैन सेट 8 का सारा का लगवाओगे तो कोई नहीं भाई बना चैन सेट के चला लेंगे ये था अब बाकी और कोई जुगाड़ देखेंगे चैन सेट का बन गया तो फिलहाल तो इसमें काम चलाना पड़ेगा जी देखो जल्दी कुछ अलग दिखाते हैं आपको खराब हो रहा है अपने का टूट रहा देखिए क्या फायदा है टूट तो पड़ा टूटा तो पड़ा टूटा पड़ा ऐसा क्या करेगा हाथ चला लेगा टूटा टूट गया नुकसान हो गया भाई उसे टर्न टूट गया चल कोई नहीं टूट गया तो भी हो गया स्टैंड पकड़ ले हाँ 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 लगड़ गया भाई पुराना टायर फिलहाल भाई रम तो ये रखेंगे धीरे धीरे करवाएंगे भाई सारा सुविधा टायर ते बैर मित्रा ने कदे माड़े नहीं पाए बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट हो रही थी भाई टायर गलवाने की आज पूरी हो गई भाई घने दिन तो सोच रहे थे टायर गलवाएंगे तो आज गलवा ही दिया ये बार पहला टीप थी इसमें ट्यूबलाइट बनवा देंगे इसे ना फाइनली अपना टायर यहाँ पे इसमें रिम में फिट हो गया है और ये जल्दी यहाँ पे बाइक में लगवाएंगे और ये अपना भाई चीता भाई भाई ने टायर काट दिया है रिम के अंदर
हो गया रेडी। बढ़ते दाड़े के माछी है भाई मैं। प्रेशर नहीं पकड़वाया हूँ ना पकड़ेगा ना यो। हेलो हवा का ही रोला इसमें हवा निकल। हाँ 22 होगा। हवा निकलवाया है। वो आगे देखता रहिए। हवा कितनी होनी चाहिए में मैक्सिमम एक बताइए। 50 होगा जो करीब में कितनी ग्राहक हैं? 60-70। अरे वो गलवाया है। लीकेज तो है नहीं मैंने कितने थे देख सको भाई लुक देख सको क्या करा भाई एक बार पानी पुनी गिर गया किजला किस्त मुंद लागी नहीं आई मुझे नीचे बैठ जा तू छोटे हो रहे ना जा इसने पकड़ लिया पड़ जाएगा टेंट टूट लिया पढ़ना दिए मेरे भाई ने चल ना हो जाए कितने पर दूर लगा से टंड लाग रहा है। ओ भाई सुन का टिक्का ला ले इसका दर्द हुआ है तो इसका दर्द हुआ है। लो भाई इधर चला रहे खानी है या अरे मेरे भाई ये बना दिया है कोई ना यो गाल दे टूटा हुआ है एक और पीस पा जाएगा अपना कोई ना यो तू ये सोने ना काटा पड़ा नहीं है यो मजा बच्ची दिया दिखो यार। हाँ ना अपना ओके है। देखो एक यो खड़ा हुआ है जोटा स्वराज 855 कर करी ने लेकिन करी भी रेडी कर ले पूरा आ जा पूरा ना ले ये हां छोटे तो भी आ जा तो और एक लाठा गिर जाए ना सब कोई बदल लिया रहा भाई यो जम कर रहा है जो टाइम में थोड़ा ये रे ना जा ले तो इसने खींची तो फाइनली दोस्तों अपना टायर गल कर रेडी है। देखो जालू लकड़ का है भाई 110 नंबर है ये जालू लकड़ का है बढ़िया मोनस्ट्रेटर लागा भाई चौथा बड़ा देख लियो कड़ा तो यू था यू पुराना यार रुक जा देखो यू कितना समझ गया ना।